वाह! ये देखो बच्चों कितना सारा खिलौना इस मिट्टी में छुपा हुआ है। चलो सबको एक-एक करके बाहर निकालते हैं मिट्टी से और ले चलेंगे पानी में धोने के लिए। चलो क्लीन करेंगे। ये देखो बच्चों ये तो मिट्टी में छुपा हुआ है। चलो इसे बाहर निकालते हैं और इसे क्लीन करते हैं, धोते हैं पानी में। चलो ले चलते हैं धोने के लिए, देखते हैं कौन सा खिलौना है। वाह! ये देखो राइडर रेड कलर की। वाह! कितना सुंदर है ना बच्चे। चलो और भी खिलौने के ढूँढते हैं, देखते हैं कौन सा खिलौना कहाँ छुपा हुआ है। ये देखो बच्चों कितना सारा खिलौना मिट्टी में छुपा हुआ है। चलो नो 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 ये क्या है बच्चों? ये देखो रेड कलर की क्या है? चलो चलो इस मिट्टी को हटाते हैं और देखते हैं कि कौन सा खिलौना है। चलो चलो इसे बाहर निकालते हैं। वाह! ये तो बुलेट गाड़ी लग रहा है। चलो चलो इसे पानी में क्लीन करके देखते हैं। वाह! ये देखो रेड कलर की बुलेट गाड़ी। वाह! कितना सुंदर है ना। चलो बच्चों इसे रख देते हैं और भी खिलौने के ढूंढते हैं, देखते हैं कौन सा खिलौना कहाँ छुपा हुआ है। ये देखो बच्चों कितना सारा मिट्टी में छुपा हुआ है खिलौना। ओ नो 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 ये क्या है बच्चों? ये देखो ये ब्लू कलर की कुछ दिख रहा है। चलो चलो इस मिट्टी को हटाते हैं और देखते हैं कौन सा खिलौना है। वाह! ये तो जेसीबी लग रहा है। चलो इसे क्लीन करते हैं, देखते हैं पानी में क्लीन करके कौन सा खिलौना है। वाओ! ये देखो येलो कलर की जेसीबी गाड़ी। वाओ! कितना सुंदर है ना। चलो इसे रख देते हैं और भी खिलौने के ढूंढते हैं। ये देखो कितना सारा खिलौना इस मिट्टी में छुपा हुआ है। ओ नो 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 ये क्या है? ये देखो चलो चलो इसे बाहर निकालते हैं, देखते हैं कौन सा खिलौना है। ये तो बहुत बड़ा खिलौना दिख रहा है। चलो इस मिट्टी को हटाते हैं, देखते हैं। वाओ! ये तो हीरो प्लेन लग रहा है। चलो इसे क्लीन करके देखते हैं कौन सा खिलौना है। ओहो! ये तो सच में एरोप्लेन है। वाह! कितना सुंदर है ना। चलो इसे रख देते हैं और भी खिलौना के ढूँढते हैं, देखते हैं कौन सा खिलौना कहाँ छुपा हुआ है। चलो सबको एक-एक करके निकालते हैं बाहर और ले चलेंगे पानी में धोने के लिए। ओह नो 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 नो! ये क्या है बच्चों? ये देखो ये क्या है? चलो इस मिट्टी को हटा कर Why, देखते हैं। hello वाह! ये तो there, हल्कमैन दिख and रहा है। चलो इसे ले चलते हैं पानी में क्लीन करते हैं, इसे welcome. नहलाते हैं। हल्क तो नहा लिया। वाओ! चलो इसे रख देते हैं और भी खिलौने के ढूँढते हैं, देखते हैं कौन सा खिलौना कहाँ छुपा हुआ है। चलो इस मिट्टी में खोजते हैं। लग रहा है सारे खिलौने बाहर निकल चुके हैं। चलो खोजते हैं, देखते हैं कौन सा खिलौना कहाँ छुपा हुआ है। बहुत ओ नो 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 ये देखो एक और खिलौना छुपा हुआ है यहाँ पर। ये देखो बच्चों चलो इस मिट्टी को हटाते हैं और निकालते हैं इसे बाहर और ले चलेंगे क्लीन करने के लिए, धोने के लिए। चलो इस पानी में धोते हैं। देखो ये कितना गंदा हुआ है। चलो इसे नहलाते हैं हम लोग। वाह! ये देखो क्लीन हो गया। ये तो दूध देती है और हम लोग पीते हैं। चलो इसे रख देते हैं और भी खिलौने के ढूँढते हैं, देखते हैं कौन सा खिलौना कहाँ छुपा हुआ है। चलो इस मिट्टी में खोजते हैं। ओह नो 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 नो! एक और खिलौना बचा हुआ है। ये देखो। वाह! ये तो कुछ दिख रहा है ये। चलो चलो इसे बाहर निकालते हैं, देखते हैं कौन सा खिलौना है। वाह! ये तो ऑटो रिक्शा दिख रहा है। चलो इसे ले चलते हैं। सीएनजी ऑटो रिक्शा है ये तो। वाह! ये देखो ऑटो रिक्शा और इस पे बैठ के हम लोग कहीं घूमने जाएँगे। चलो इसे रख देते हैं और भी खिलौने के ढूँढते हैं, देखते हैं कौन सा खिलौना कहाँ छुपा हुआ है। चलो खोजते हैं इस मिट्टी में, लग रहा है सारे खिलौने बाहर निकल चुके हैं। चलो खोजते हैं, देखते हैं कौन सा खिलौना कहाँ छुपा हुआ है। चलो बच्चों अच्छे से ढूँढते हैं। ओह नो नो नो! ये देखो बच्चों एक और खिलौना यहाँ पर छुपा हुआ है। चलो देखते हैं कौन सा खिलौना है। चलो चलो बाहर निकलो तुम। वाओ! ये तो शेर लग रहा है। चलो चलो इसे ले चलते हैं धोने के लिए, क्लीन करते हैं। वाह! ये देखो ये तो जंगल का राजा होता है शेर। वाह! सारे खिलौने क्लीन कर दिए हम लोग। चलो बच्चों ये देखो सारे खिलौने क्लीन हो गया। ये देखो ऑटो रिक्शा, जेसीबी, एरोप्लेन है, हल्क है, राइडर है, काऊ है। कितना सुंदर सुंदर खिलौने हैं ना। वाह! बहुत बढ़िया, वेरी नाइस।